गले में खराश, सूखी खांसी, रात में लेटते ही खांसी आने लगना और खांसते खांसते सीने में दर्द होने लगना, ये समस्याएं अक्सर हमको हो जाती हैं। और कितना अच्छा हो कि इसका इलाज हमको घर पर ही मिल जाए और हमारी ये समस्या घर की चीज़ों से ही ठीक हो जाए। तो आज बात करेंगे कुछ ऐसी घरेलू चीज़ों की जो आपको घर पर आसानी से मिल जाती हैं और सूखी खांसी में, गले की खराश में और गले के इन्फेक्शन में बहुत असरदार हैं। इसमें पहला है कि अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं, खासकर रात में आपको लेटते ही खांसी आने लगती है, तो आप शहद अपने पास रखें। शहद में कुछ ऐसे एंजाइम होते हैं जो खांसी से तुरंत राहत दिलाते हैं। जैसे ही आप शहद को लेते हैं, आपके गले की खराश कुछ समय के लिए तुरंत ठीक हो जाती है। और उसके बाद अगर आप शहद को दिन में 2-3 बार लेते हैं तो आपकी खांसी धीरे धीरे खत्म हो जाती है। दूसरी चीज़ है कि गर्म पानी से गरारा करें। एक रिसर्च के अनुसार नमक गले की खराश में कई दवाओं से ज़्यादा अच्छा काम करता है। तो इसके लिए आप नमक मिले गुनगुने पानी से दिन में 2-3 बार गरारा करें। इससे भी गले के दर्द में आराम मिलता है और सूखी खांसी धीरे धीरे इन्फेक्शन ठीक होने लगता है। अगर आपके टॉन्सिल में इन्फेक्शन है, नमक के पानी से गरारा करने से इसमें भी काफ़ी फायदा होता है। और तीसरे कि आप गले की खराश, सूखी खांसी और गले की सुरसुराहट के लिए हर्बल चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए आप 3-4 तुलसी की पत्ती, 1-2 काली मिर्च, एक छोटा टुकड़ा अदरक का, इनको 2 कप पानी में खौला लें और उसके बाद जब ये पानी आधा रह जाए तो इसको चाय की तरह आप इस्तेमाल करें। ये भी सूखी खांसी, गले की खराश, गले की सुरसुराहट में बहुत फायदेमंद है। और चौथी चीज़ है दोस्तों, हल्दी आपको घर में आसानी से मिल जाती है। अगर आपके गले में किसी तरह का इन्फेक्शन, तो उसके लिए हल्दी बेहद फायदेमंद है। अगर आपको सूखी खांसी आ रही है तो 1/4 चम्मच हल्दी को लेकर आप 2 कप पानी में उबाल लें और उसमें थोड़ा सा नमक मिलाकर इसको चाय की तरह इस्तेमाल करें। इससे भी आपके गले के इन्फेक्शन और सूखी खांसी, गले की सुरसुराहट में बहुत आराम मिलता है। और 5वीं है दोस्तों काली मिर्च। काली मिर्च को आयुर्वेद में खांसी के लिए काफ़ी फायदेमंद माना गया है। और सूखी खांसी में इस्तेमाल करने के लिए काली मिर्च को आप देसी घी में भूनकर उसके बाद 1-2 काली मिर्च मुंह में डालकर चूसें। इससे भी सूखी खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। ये आम घरेलू चीज़ें हैं और हो सकता है आप में से कई सारे लोग इसके बारे में पहले से जानते हैं, लेकिन हम लोग जानते हुए भी कई बार इन घरेलू चीज़ों को भाव नहीं देते। ये मसाले सदियों से इस्तेमाल हो रहे हैं और इनका काम ही यही है कि आपको बीमारियों से बचाए रखना। तो इन घरेलू चीज़ों का आप इस्तेमाल करें, इससे आपको काफ़ी जल्दी राहत मिलेगी और बहुत जल्द आप सूखी खांसी, गले की खराश और गले की सुरसुराहट से छुटकारा पा लेंगे। तो इजाज़त दीजिए, एक नई जानकारी के साथ आपसे फिर मुलाकात होगी। तो अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, इसको शेयर ज़रूर करें ताकि और लोग भी इन चीज़ों के बारे में जानें और इन घरेलू चीज़ों का इस्तेमाल बढ़े, जिससे कि हमारी छोटी मोटी समस्याएं घर पे ही ठीक हो जाए। और अभी तक आपने अगर हमारे चैनल सेहत खजाना को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली जानकारी और वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुंचे।